वेलकम बैक टू अवर चैनल गाइस, मैं हूं मिस्टर दीपेन सोनी और टैग गुजराती चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों ज्यादा टाइम ना बिगाड़ते हुए सीधे बढ़ते हैं हमारे कंटेंट की ओर। तो ये रहा दोस्तों वीवो का Y72 मॉडल हमारे पास आ चुका है। आप देख सकते हो काफी अच्छे से ये मोबाइल को ओके काफ़ी यहाँ पे चमकदार इसको बना डिज़ाइन करने की कोशिश की गई है। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से ये वाले मॉडल को। और यहाँ पे है ना दोस्तों, पर्सनली मेरे को एक जो चीज़ अच्छी लगी वो है इसका कैमरा सेटअप। आप अच्छे से देखिए इसको एक बार, ये कैमरा सेटअप को इस टाइप से यहाँ पे डिज़ाइन किया गया कि इसको देखने के बाद दोस्तों वीवो का V21 की याद आ जाती है। यहाँ पे जो डिज़ाइन है ये टोटली उस टाइप से ही यहाँ पे इन लोगों ने डिज़ाइन किया है, ठीक है। तो कैमरा सेटअप यहाँ पे कुछ अच्छा लगा मेरे को। और बात करते हैं मोबाइल की राइट साइड की, तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पे सेट किया गया है, ठीक है। तो माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है। उसके ऊपर की बात करो तो यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर प्लस एंड माइनस बटन हमको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और मोबाइल की लेफ्ट साइड सिम ट्रे अच्छे से सेट की गई है। नीचे की बात करें तो दोस्तों एक बात अच्छी है कि इसके अंदर हमको USB Type-C पोर्ट हमको देखने को मिल जाता है। और साथ ही साथ सबका प्यारा यहाँ पे हमको ऑडियो जैक का पोर्ट देखने को मिलता है। काफ़ी अच्छी बात है, V21 के अंदर ऑडियो पोर्ट नहीं है, इसीलिए हमको वो कन्वर्टर या यूज़ करना पड़ता है, या तो फिर कोई भी ब्लूटूथ एक हैंड्स फ्री हमको परचेस करना पड़ता है अलग से, ठीक है। तो इसके अंदर ये सिस्टम मेरे को काफ़ी अच्छी लगी, क्योंकि इतना पतला मोबाइल बनाने के बाद दोस्तों ये पोर्ट को सेट करना काफ़ी मुश्किल होता है। अब गौर से देखिए, ये काफ़ी हो सके उतना पतला बनाने की कोशिश की गई है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पे 3.5 mm का ऑडियो जैक हमको देखने को मिलता है। स्पीकर ग्रिल भी मेरे को काफ़ी अच्छी लगी। यहाँ पे जो इन लोगों ने सेट किया है स्पीकर ग्रिल, मेरे को काफ़ी बेहतरीन लगी ये चीज़। और नीचे की साइड दोस्तों हमको प्राइमरी माइक भी देखने को मिल जाता है, और ऊपर की साइड हमको प्राइमरी माइक नहीं देखने को मिलता है। फिर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे हमको 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दिया गया, और बैक साइड की बात करें तो यहाँ पे 48 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का एक और कैमरा सेंसर हमको यहाँ पे दिया गया है। जल्द से जल्द दोस्तों करते यही मोबाइल को पावर ऑन, ओके। तो पावर ऑन दोस्तों यहाँ पे मैंने कर लिया इसको, ओके। आप देख सकते हो डिस्प्ले मेरे को काफी अच्छी लग रही है। 6.58 इंचेस की हमको डिस्प्ले यहाँ पे देखने को मिल जाती है 1080 का रेजोल्यूशन के साथ। बात करें दोस्तों यही मोबाइल की बैटरी की, तो ये मोबाइल के अंदर दोस्तों हमको 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, और साथ ही साथ दोस्तों 18 वॉट का फास्ट चार्जर के साथ। तो काफी अच्छा पॉइंट यहाँ पे निकल के आता है। और बात करें दोस्तों ये मोबाइल की कीमत की, तो ये तकरीबन 20 to 21,000 के अराउंड इसकी कीमत होने वाली है, ठीक है दोस्तों। ये जो वेरिएंट है हमारे पास 8GB रैम और 128GB की स्टोरेज वाला ये वेरिएंट है हमारे पास। मेरा पर्सनल ओपिनियन में अगर आपको दूं तो जी हाँ, ये मॉडल काफ़ी अच्छा यहाँ पे बिल्ड किया गया। 5000 mAh की बैटरी के साथ भी ये काफ़ी अच्छे से पतला यहाँ पे सेट किया गया है। चलते दोस्तों इसकी कैमरा टेस्टिंग की, और मैं यहाँ पे ही आपको कैमरा इसका ओपन करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो, ओके। ये कैमरा यहाँ वो हमारा डॉगी है उसके ऊपर हम ट्राई करते हैं, ठीक है। तो 1x 2x यहाँ पे अच्छे से काम कर रहा है, ओके। और 4x तक का हमको जूम देखने को मिलता है। फ्रंट की बात करें तो यहाँ पे हमको दोस्तों फ्रंट के अंदर कुछ ऐसा हमारा मोबाइल देखने को मिलता है जिसमें हम फ्रंट में भी जूम कर सकते हैं। इंटरफेस काफ़ी अच्छा है। पोर्ट्रेट यहाँ पे हमको देखने को मिल जाता है, नाइट मोड देखने को मिलता है। वीडियो के अंदर दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पे वीडियो में भी 2x मिलता है, ऑप्टिकल जूम मिलता है, ओके। और देखते हैं रेजोल्यूशन, तो यहाँ पे 1080 और 720 वाला रेजोल्यूशन हमको यहाँ पे देखने को मिलता है। अच्छा बात है दोस्तों ये, और काफ़ी अच्छा सा फ़ोन है, ओके। ज़्यादा कुछ बताने नहीं चाहूँगा दोस्तों, मेरे को पर्सनली फ़ोन अच्छा लगा। अगर आप बाय करना चाहते हो तो आप बाय कर सकते हो। और दूसरी बात कि मोबाइल स्पॉन्सर बाय जास्मिन मोबाइल बोडेली। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, डू सब्सक्राइब। वैसे भी ये नया सेटअप अभी रेडी हो रहा है, दूसरी वीडियो भी ऐसे तगड़ी आपको मिलने वाली, यहाँ पे काफ़ी कुछ चीज़ें करने वाला हूँ मैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।